Y16 आया मेरे पास, जो कि बहुत बुरी कंडीशन है इसका। बैटरी स्ट्रिप कट गया है, डिस्प्ले पूरा फूट गया है, पूरा बेंड हो चुका है। देखो कितना बेंड हो चुका है। मैं इसे रिपेयरिंग करके पूरा से अच्छा से न्यू बनाकर मैं आपको दिखाता हूँ। सकते हैं पूरा एकदम नया हो चुका है मेरा। मैं इसे पूरा नया बना दिया हूँ, पूरा बैटरी, डिस्प्ले, बैक पैनल पूरा न्यू डाल दिया हूँ। देख सकते हैं कितना अच्छा हो गया ये।